Hi everyone, I am Abda Khan from AIIMS International School, Gonda. Welcome to the session of Social Studies. This is the part 2 of chapter Globes and Maps. And in this chapter, we will be learning about components of maps. For those who have not seen part 1 yet, I requested to see that my first video, so let's get started. Every map has a few specific components. Do you know what is the meaning of components? Components means specific features and elements. Components of map. Every map has a few specific components, namely, every map में कुछ specific components होते हैं, कुछ विशेषताएं होती हैं, जैसे first scale, second directions, third signs and symbols, fourth colors. These are also known as language of a map. इन्हें language of a map भी कहा जाता है. इन components की help से हम किसी भी map को आसानी से read कर सकते हैं या समझ सकते हैं. Now we will learn about each and every component in details. First, scale. I show you a scale. Wait. This one. This is a scale. A scale is a ratio or a relationship between the actual distance on the ground and distance shown on a map. स्केल क्या है? ये एक्चुअल डिस्टेंस है किसी जगह का और जो जगह या डिस्टेंस हम मैप में शो कर रहे हैं उन दोनों के बीच का रेशियो होता है स्केल. फॉर एग्जांपल, इफ द डिस्टेंस बिटवीन योर स्कूल एंड योर होम इज 20 किलोमीटर्स एंड यू शो दिस 20 किलोमीटर्स डिस्टेंस बाय द 2 सेंटीमीटर ऑन अ मैप, इट मींस 1 सेंटीमीटर ऑन द मैप विल शो 10 किलोमीटर्स ऑन द ग्राउंड. फॉर एग्जांपल, आपके घर से आपका स्कूल 20 किलोमीटर दूर है और ये 20 किलोमीटर आप मैप में 2 सेंटीमीटर के तौर पर शो कर रहे हैं, तो 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 10 किलोमीटर होगा. क्लियर? ओके. नाउ मूविंग ऑन द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज डायरेक्शंस आर मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अ मैप. आई शो यू अ डायरेक्शन. This one. Directions and scale. Directions. While locating a place, we sometimes move forward and sometimes backward. Sometimes we move to the left and at other times to the right. We need to move in the correct direction. Directions are very important to study maps. किसी भी मैप को स्टडी करने के लिए डायरेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है. देयर आर 4 मेन डायरेक्शन ऑन अ मैप. मैप में 4 तरह के डायरेक्शंस होते हैं. फर्स्ट नॉर्थ, सेकंड साउथ, थर्ड ईस्ट एंड फोर्थ वेस्ट. एंड टॉप ऑफ द मैप इज नॉर्थ. जो मैप का सबसे ऊपर का भाग होता है वो नॉर्थ होता है. बॉटम ऑफ द मैप इज साउथ और मैप की सबसे नीचे का भाग जो होता है वो साउथ होता है. टू आर राइट इज ईस्ट और राइट साइड ईस्ट होता है एंड लेफ्ट साइड वेस्ट होता है. इसके अलावा भी 4 सब डायरेक्शंस होते हैं. अपार्ट फ्रॉम मेन डायरेक्शंस देयर आर 4 सब डायरेक्शंस. नॉर्थ ईस्ट, जो कि नॉर्थ एंड ईस्ट के बीच का पार्ट होता है, वो नॉर्थ ईस्ट होता है. साउथ ईस्ट, बिटवीन साउथ एंड ईस्ट. साउथ वेस्ट, बिटवीन साउथ एंड west. Northwest, between north and west. See the directions: north, south, west, east. अब north से east के बीच का जो भाग है वो north east है and east से south का जो भाग है वो south east है and south से लेकर west का जो भाग है वो south west है एंड वेस्ट साइड से लेकर नॉर्थ साइड का जो भाग है बीच में वो नॉर्थ वेस्ट है. मीन्स आपके 4 मेन डायरेक्शंस हैं एंड 4 सब डायरेक्शंस हैं.
Okay, clear? Directions are most important part of a map. जिस तरह मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि map में जो directions होते हैं वो बहुत ही important part है. In the most maps, you must have noticed the letter N in upper right hand and hand corner indicating the northern direction. It is called north line. आपने कुछ maps में देखा होगा, ज़्यादातर maps में ये होता है कि ऊपर का भाग जो होता है वहाँ पर N right होता है, means वो north side होता है. It is called north line. It is provided because when we knows the north directions, the rest of the direction can be found easily. ये इसलिए right होता है कि अगर हम north side को पहचान लेंगे तो बाकी other directions को पहचानना आसान हो जाएगा. The four directions north, south, east, west are called cardinal directions. जो हमारे main directions हैं जैसे north, south, east and west, ये cardinal directions भी कहलाते हैं. And sub directions are north east, south west, north west. These are also called intermediate directions. इनको intermediate directions भी कहते हैं. Clear? Okay. Now moving on the next topic, that is signs and symbols. अब हम आपको signs and symbols के बारे में बताएंगे. Signs and symbols. Maps have language of their own which consists of signs and symbols. For example, rivers, roadways, railways, temples and schools are all marked by a sign or symbol on a map. किसी भी मैप में जैसे रिवर्स को या रोडवेज को, रेलवेज, टेंपल्स, स्कूल्स को शो करने के लिए सिंबल्स का यूज़ किया जाता है. दीज साइंस एंड सिंबल्स आर आल्सो नोन एज कन्वेंशनल साइंस एंड सिंबल्स. इन साइंस और सिंबल्स को कन्वेंशनल साइंस एंड सिंबल्स भी कहा जाता है. मैप्स कंटेन्स कीज दैट हेल्प अस टू अंडरस्टैंड दैट दीज सिंबल्स. आपने मैप्स में देखा होगा कि एक कॉर्नर में कुछ सिंबल्स बने होते हैं. इन सिंबल्स को कीज कहा जाता है. लुक एट दिस वन लाइक दिस. ये सिंबल्स देखिए, क्लियर है? ये सिंबल शो कर रहा है पार्क को. एंड दिस वन एयरपोर्ट. एंड दिस वन कैपिटल. दिस वन टाउन्स एंड सिटीज. दिस वन रोड. दिस वन रेलवेज. दिस वन पाथ. दिस वन माउंटेन्स. दिस वन रिवर. दिस वन हॉस्पिटल. क्लियर? मैप्स हैव अ यूनिवर्सल लैंग्वेज ऑफ सिंबल्स. दीज आर ऑल्सो कॉल्ड कन्वेंशनल सिंबल्स. दीज सिंबल्स गिव अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन इन अ लिमिटेड स्पेस. ये छोटी सी जगह में बहुत सारी मीन्स ये सिंबल्स जो होते हैं जहाँ बने होते हैं, ये छोटी सी जगह में बने होते हैं बट इनकी इंफॉर्मेशन बड़ी होती है. विद यूज़ ऑफ दीज सिंबल्स मैप्स कैन बी रीड ईजली. हम इन सिंबल्स के माध्यम से मैप्स को ठीक तरह से ईजली आसानी से रीड कर सकते हैं, समझ सकते हैं. अ टेबल दैट लिस्ट द सिंबल्स यूज विद इन द मैप इज कॉल्ड अ लीजेंड और की. मैप में इस तरह का जो पार्ट होता है जहाँ पर सिंबल्स इंडिकेट होते हैं उन्हें लीजेंड या कीज कहा जाता है. ओके, ओके. नाउ मूविंग ऑन नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज कलर्स. कलर्स ऑन अ मैप. अपार्ट फ्रॉम साइंस एंड सिंबल्स, डिफरेंट कलर्स. Are used to present different landforms and water bodies on map. Map में landforms, water bodies को show करने के लिए different colors का use किया जाता है. For example, plains are represented in green. Plains को green color से represent किया जाता है. तो वहीं desert को yellow से and mountains, highlands को brown से and oceans को blue color से represent किया जाता है. So, I have given some practice questions. These are, match the following columns. Note down
model, sea wave from Spain, ocean, drawing of the earth, mountain. Second column, brown, map, Ferdinand, Magellan, globe, blue. अब आपको इसके करेक्ट मैचिंग से आपको इसे मैच करना है. मैच मीन्स आपको सिर्फ नंबरिंग करनी है, ठीक है. चूज द करेक्ट आंसर एंड फिल इन द ब्लैंक्स. आपको यहाँ पर कुछ एमसीक्यूज दिए गए हैं जो मैंने आपको अभी तक पढ़ाया है, जो बताया है उसी से रिलेटेड यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर आपको यहाँ पर सर्च करने हैं. फर्स्ट क्वेश्चन इज डैश इज आर होम. हमारा होम क्या है? अर्थ, वीनस, मर्करी, सन. द ग्रेट सेलर डैश अंडरटुक अ सी वेज टू प्रूव दैट द अर्थ इज राउंड. किस सेलर ने ये प्रूव किया था कि हमारी पृथ्वी गोल है? ग्रेट्स, कैरोलिन, मैगलिन, निकोलस. ऑन अ मैप डेजर्ट इज रिप्रेजेंटेड बाय द कलर डैश येलो, ब्लू, वाइट, ग्रीन. मैप में डेजर्ट को किस कलर से शो किया जाता है? येलो कलर से, ब्लू कलर से, वाइट कलर से या फिर ग्रीन कलर से? क्लियर? सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. आई होप यू ऑल लर्न्ड एंड एंजॉयड अ लॉट एंड आई होप दैट नाउ यू ऑलमोस्ट हैव अ क्लियर आइडिया दैट व्हाट इज ग्लोब्स, मैप्स एंड कंपोनेंट्स ऑफ अ मैप आर ऑल अबाउट. आई विल बी अपलोडिंग माई नेक्स्ट वीडियो ऑन एक्सरसाइजेस ऑफ चैप्टर 1, ग्लोब्स एंड मैप्स. नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके क्वेश्चन आंसर आपको समझाऊंगी. ओके, सो यू कैन सब्सक्राइब माई चैनल फॉर लेटेस्ट वीडियो अपडेट. थैंक यू.